हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू टेकवर्स। क्या हालचाल। जैसा कि आपने मेरे अभी वीडियोस देखे हैं कि मैंने Lenovo S145 जो लैपटॉप है मेरा, उससे मैंने कई वीडियोस बनाए हैं। पहला वीडियो जो मैंने बनाया था उससे मैंने उसका कंप्लीट रिव्यू किया था और दूसरा वीडियो था वो रैम अपग्रेड पे था। तो अगर आप मेरे चैनल को फॉलो कर रहे हो तो आपको पता होगा कि ये वीडियोस के बाद मैंने SSD के अपग्रेड के बारे में बात की थी। तो आज का वीडियो उसी के बारे में है। और अगर आप नहीं फॉलो कर रहे हो मेरे वीडियोस और आप पहली बार मेरे चैनल पे आए हो तो ज़रूर से सब काम छोड़ के आप सब्सक्राइब बटन को क्लिक करें और बेल आइकन दबाएं और उन दोनों वीडियोस को जाके देखें जो कि मैंने रैम अपग्रेड किया था जिसमें कंप्लीट ओवरव्यू दिया था। उससे आपको इस लैपटॉप के डिसीजन लेने में कि इसको लेना है कि नहीं लेना है बहुत हेल्पफुल रहेगा। तो आई वुड डेफिनेटली सजेस्ट कि आप उन दोनों वीडियोस को देखें और फिर इस वीडियो पे आएँ। तो आज का वीडियो जो हम लोग करने वाले हैं वो ये होगा कि इसमें SSD कैसे अपग्रेड होगी। शुरू से लेकर अंत तक आप पूरा वीडियो देखिएगा। उसमें मैं बताऊँगा कि कैसे लैपटॉप ओपन होगा, कहाँ पे इसकी SSD स्लॉट है, कैसे उसको लगाना है और लगाने के बाद क्या परफॉर्मेंस इंप्रूवमेंट आएंगे, कैसा उसका क्या चेंजेस रहेंगे, तो सब कुछ मैं डिटेल में डिस्कस करूँगा। तो ये SSD मैं लेके आया हूँ। आज इसी SSD को हम लोग लगा के देखेंगे। ये एक 2.5 इंच सॉलिड स्टेट ड्राइव है जो कि 64 GB की है। ये बेसिकली मैं सिर्फ इसको जो है यूज़ करने के लिए मैंने नहीं लिया है, मैंने इसको सिर्फ अपग्रेड वीडियो बनाने के लिए अपने फ्रेंड से लेके आया हूँ। मेरे फ्रेंड का भी चैनल है, उसका नाम है सिद्धार्थ, गिज़्मोहॉलिक चैनल है। तो ज़रूर से वो भी बहुत ऑसम वीडियोस बनाता है, तो आप जा करके उसके चैनल को भी चेकआउट कर सकते हैं। लिंक मैंने डाल दिया है। बिना किसी देरी के इस SSD को उस लैपटॉप में लगाते हैं और देखते हैं कि कैसा है परफॉर्मेंस। चलिए शुरू करते हैं। तो जैसा आपको मैंने बताया कि आज हम लोग SSD अपग्रेड करने वाले हैं। तो ये SSD जो है एक 64 GB SSD है और जो भी SSD सपोर्ट करती हैं वो मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दिया है उनका, आप चाहे तो वहाँ से परचेज़ कर सकते हैं। तो इस SSD को है हम लोग इस लैपटॉप में लगाने वाले हैं। तो इसको लगाने के लिए सबसे पहला क्या काम करना है कि हम लोग को इसका जो बैक पैनल है इसको रिमूव करना है। तो आइए फटाफट इसके बैक पैनल को रिमूव करते हैं और इसको अपग्रेड करते हैं। टाइम सेव करने के लिए मैंने इसके सारे स्क्रूज पहले ही खोल दिए थे और इसके बैक पैनल को बस मुझे रिमूव करना था। आइए इसके बैक पैनल को रिमूव करते हैं और देखते हैं क्या है इसके अंदर। जैसा कि मैं आपको पिछले वीडियो में भी बता चुका हूँ कि इसकी SSD जो है वो यहाँ पे लगती है। ये बैटरी है, यहाँ पे मैंने रैम लगाई है, यहाँ पे जो है आपका सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट है, ये इसका फ़ैन है, ये कूलिंग है, ये CMOS सेल है और यहाँ पे लगेगी NVMe। जो लोग NVMe लगाना चाहते हैं M.2 SSD उनके लिए यहाँ पे स्लॉट दिया हुआ है, तो वो यहाँ पे NVMe SSD लगा सकते हैं। आइए बिना टाइम वेस्ट करते हुए हम लोग अब जो है इसको रिमूव करते हैं। ये इसकी नॉर्मल हार्ड डिस्क है 1 TB की, इसको हम लोग रिमूव करेंगे और इसकी जगह पे ये लगाएंगे। दो स्क्रू थे, एक यहाँ पे था और एक यहाँ पे था, दोनों को मैंने अनस्क्रू करके निकाल दिया है। ये बहुत छोटे स्क्रू हैं, इनको कृपया काफ़ी ध्यान से रखिए। SSD निकालने के लिए हम लोग को ये दोनों स्क्रूज को भी हटाना पड़ेगा जिससे बैटरी भी कनेक्टेड है। तो आइए फटाफट इन दोनों स्क्रूज को भी निकाल देते हैं। अब जो है हम लोग यहाँ पे जो आप देख सकते हैं इधर को जो है हम लोग को निकालना है। मैं आपको जूम करके दिखा देता हूँ। आप देख सकते हैं इससे जो है ये बोर्ड से कनेक्टेड है, तो इसको जो है हम लोग को निकालना पड़ेगा। बहुत ही जेंटली इसको बाहर की तरफ प्रेस करेंगे तो ये आ जाएगा। और ये जो है इससे निकल के आपको बस यूँ
इसको आपको ऐसे रिमूव करना है। अब बस यहाँ पे हल्का सा ग्लोइंग होगा, मतलब यहाँ हल्का सा चिपका होगा, आप जेंटली, बहुत जेंटली इस ग्लू को रिमूव कर दीजिए। तो ये ग्लू रिमूव हो जाएगी और इस तरीके से ये हार्ड डिस्क यूँ निकल आएगी। अब आपको क्या करना है कि ये कनेक्टर है, इस कनेक्टर को आपको रिमूव करना है। तो ध्यान रखिएगा ये प्लेट जो है इसकी बहुत हल्की है, तो इस प्लेट को डैमेज नहीं करना आपको। इस प्लेट को आपको बिना डैमेज किए जो है इसको, इस कनेक्टर को बाहर निकालना है। तो बहुत ही हल्के ध्यान से इस चीज़ को निकालिएगा। ये कनेक्टर जब आप निकाल देंगे तो ये बेसिकली जो है एक 2.5 इंच SATA कनेक्टर है। तो आप 2.5 इंच की SATA या 2.5 इंच की कोई भी SSD इसमें कनेक्ट कर सकते हैं। तो ये 2.5 इंच SATA इसमें ऑलरेडी लगी हुई थी, अब इसी की जगह हम लोग रिप्लेस करेंगे और इस SSD को लगा देंगे। इस तरीके से जो है इसको यहाँ प्लेस कर देंगे। इस तरीके से इसको यहाँ प्लेस कर देंगे, वापस से इसको यूँ कनेक्ट कर देंगे, इस कनेक्टर को जहाँ इस तरीके से कनेक्टेड था। और इसको करने के बाद बैटरी कंपार्टमेंट को आप वापस से जो है उसकी जगह पे स्क्रू कर देंगे। इस तरीके से यहाँ पे SSD को आप फिक्स कर सकते हैं। लेकिन एक बात और आप देखिएगा, एक बात और ध्यान देने की है कि जो इसमें हार्ड डिस्क लगी हुई है वो इस मेटल केस के अंदर लगी हुई है। तो आपको जो है इन चारों स्क्रूज को अनलॉक करके, एक स्क्रू ये रहा, एक स्क्रू ये और ये, इन चारों स्क्रू को आपको वापस से अनलॉक करके इसमें SSD को लगाना है और फिर जो है आपको इसको इसमें सेट करना है। तो मैंने अभी इसलिए नहीं किया क्योंकि पहले मैं टेस्ट करना चाहता हूँ कि SSD प्रॉपर्ली वर्क कर रही है कि नहीं कर रही है। अगर वर्क करेगी तो मैं फिर से इसको जो है निकाल के इसमें लगा दूंगा। तो अभी मैंने ज़्यादा इसको असेंबल नहीं किया है, मैं अभी इसको बेसिकली हल्का असेंबल करके पहले टेस्ट करता हूँ। तो चलिए फटाफट शुरू ऑन करते हैं लैपटॉप और देखते हैं क्या ये वर्क कर रही है कि नहीं कर रही है। तो हम लोगों ने इसमें अब SSD इंस्टॉल कर दी है। तो इंस्टॉलेशन करने के बाद सबसे पहले हम लोग चेक करेंगे इसका बूट टाइम। जैसा आपने मेरे पिछले वीडियोस में देखा था कि जब मैंने लैपटॉप लिया था और इसमें नॉर्मल HDD लगी थी तो लगभग 20 सेकेंड्स के अराउंड जो है इसको लगते थे कंप्लीट बूट होने में। तो अब देखते हैं कि कितना टाइम लगता है। तो मैं इसको स्टार्ट करता हूँ और देखते हैं कि कितना टाइम लगता है। जैसा आप देख सकते हैं काफ़ी फास्ट इसका स्टार्टअप है। मेरे एक्सपेक्टेशन से काफ़ी जल्दी ये लैपटॉप स्टार्ट हुआ है। बूट टाइम में सब्सटेंशियल डिफरेंस आया है, ऑलमोस्ट 100% इंक्रीज है परफॉर्मेंस में इसके बूट टाइम पे। अब आप देख सकते हैं कि काफ़ी जल्दी ये बूट हो गया है। अब आइए चेक करते हैं कि किस तरीके से इसका Geekbench स्कोर है और कैसे इसमें ऐप्स कितनी स्पीड से लोड होती हैं। नॉर्मल यूज़ करने में आप देख सकते हैं कि जो इसका स्क्रॉल है ये भी काफ़ी फास्ट हो गया क्योंकि ओवरऑल विंडोज़ जो है अब ये SSD में पड़ी हुई है। तो विंडोज़ जब SSD में पड़ी रहती है तो उससे विंडोज़ के कोई भी प्रोग्राम आप ओपन करोगे, अगर आप SSD में कोई भी चीज़ लोड करोगे तो वो काफ़ी जल्दी रिस्पॉन्स करेगा। आइए चेक करते हैं क्या इसमें अब SSD कम्प्लीटली शो कर रहा है कि नहीं। जैसा आप देख सकते हैं इसमें अब SSD शो कर रहा है। मैं आपको जूम करके दिखा देता हूँ। इसमें 55 GB है SSD, 55 GB दिखा रहा है SSD, ठीक है। तो मैंने इसमें कुछ एक आध प्रोग्राम इंस्टॉल किए हैं, इस वजह से इसमें जो है मेमोरी, फ्री मेमोरी काफ़ी कम है।
इसीलिए मैं कभी भी किसी को जो है 64 GB की SSD इंस्टॉल करना रिकमेंड नहीं करूँगा। आई वुड ऑलवेज रिकमेंड कि आप मिनिमम से मिनिमम 250 GB SSD इंस्टॉल जरूर करें उसमें। आइए अब मल्टीपल ऐप तो मल्टीपल टैब लोड करके देखते हैं और किस तरीके से इसका परफॉर्मेंस है ये देखते हैं। जैसा आप देख सकते हैं कि अब मैंने इसमें जो है कई सारी चीज़ें खोल के रखी हुई हैं। मैंने अपना चैनल खोल के रखा हुआ है, एक टैब ये है। आइए मैं फटाफट 2-3 टैब्स इसमें खोल देता हूँ ताकि ये आपको आइडिया लग जाए कि किस तरीके से ये हैंडल कर सकता है परफॉर्मेंस को। देख सकते हैं आप, जैसे इसमें अभी मल्टीपल टैब्स खुले हुए हैं लेकिन ये कहीं से भी जो है 1 सेकंड का भी रिस्पॉन्स नहीं ले रहा है करने में देर, तुरंत रिस्पॉन्स कर रहा है, तो काफ़ी अच्छा इसका रिस्पॉन्स टाइम है। आइए मैं अब आपको इसका Geekbench स्कोर दिखा देता हूँ। मैंने Geekbench पहले से इसमें रन कराया हुआ था, मैंने इसका स्कोर सेव कर लिया था PDF में। अगर किसी को रिक्वायर्ड हो तो मैं ये अटैच कर दूंगा डिस्क्रिप्शन में। स्कोर है वो सिंगल कोर पे जो है 580 है, मल्टी कोर पे 1351 है। तो फ्रेंड्स ये था SSD अपग्रेड का वीडियो। मैं इसमें एक चीज़ आपको बताना चाहूँगा जो मुझे लगता है बहुत इंपॉर्टेंट है, वो ये है कि इसमें जो है SSD क्या नाम है 2.5 इंच जो SSD होती है उसका सिर्फ एक ही स्लॉट दिया है। तो आप इस चीज़ को याद रखें कि एक ही स्लॉट होने की वजह से आप चाहे तो इसमें एक SSD लगा सकते हो, चाहे तो इसमें एक हार्ड डिस्क लगा सकते हो। तो मेरा रिकमेंडेशन ये रहेगा कि आप जो है एक NVMe लेकर के इसमें लगाओ। आप 250 GB की भी अगर NVMe लगाओगे तो उसमें विंडोज़ आसानी से इंस्टॉल हो जाती हैं और उसमें काफ़ी जगह बचती है उसके बाद भी। तो उसके साथ ये होगा कि आपके पास दोनों चीज़ें रहेंगी, आप NVMe भी यूज़ कर सकते हो और नॉर्मल हार्ड डिस्क भी आपकी बेकार नहीं होगी, आप उसको उसमें अपना डेटा सेव कर सकते हैं। होप करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। जैसा मैं हर बार बोलता हूँ, कम्युनिटी जो है वो मेरी स्ट्रेंथ है। मैं बस इतना चाहता हूँ कि इस कम्युनिटी को आपके सपोर्ट से मैं और स्ट्रॉन्गर बना सकूँ। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो ज़रूर से लाइक करें, अपने प्रॉब्लम्स को कमेंट्स में पूछें मुझसे और सब्सक्राइब करें चैनल को और जुड़े रहिए हमारे साथ इसी तरह टेक वर्स में। गुड बाय।